चीते के लिए आज का दिन बेहद खुशनुमा साबित हुआ, क्योंकि आज उसने एक वयस्क मादा बंदर का शिकार किया था। लेकिन वहाँ पर एक मासूम सा नवजात बच्चा भी था जो अपनी माँ के मृत शरीर से लिपटा हुआ था। चीते को यह बात थोड़ी देर बाद पता चली। तब तक छोटा बंदर नीचे फिसल कर गिर गया था। अब चीते ने उस नन्हे बच्चे के पास जाने का फैसला किया। अब जो आप देखने वाले हो उसे देखकर आपको अपनी आंखों पर यकीन नहीं होगा। चीते को उस छोटे बंदर में अपने बच्चे की छांव नजर आई। वह उस बच्चे से ममतापूर्ण लाड़ दुलार प्यार करने लगती है, जिसकी माँ को उसने अभी अभी कुछ देर पहले मार गिराया था। लेकिन वहाँ पर एक चालाक लकड़बग्घा था जो उस मासूम के लिए घात लगाकर बैठा था। चीते को यह बात तत्काल समझ आई और उसने उसे सुरक्षित स्थान पहुंचा दिया। बच्चे की सुरक्षा में चीते ने एक जोरदार दहाड़ लगाई, जिससे लकड़बग्घा भाग गया। यह सचमुच एक अच्छा डिफेंस था। अब चीता उस बच्चे के पास रहने लगा ताकि उसका कोई भी नुकसान ना कर पाए। चीते का यह व्यवहार सचमुच अचंभित करने वाला था। चीते का यह गुण उसके नैसर्गिक हिंसक गुण से बिल्कुल अलग था। अब उसमें एक जिम्मेदार माँ की भावना आ गई थी। बच्चा जब फिसलने लगता था तो चीता उसे संभालने लगती थी। जो व्यवहार चीते ने आज दिखाई, उससे हम काफी कुछ सीख सकते हैं। यह हमारे समाज के लिए आज बेहद जरूरी भी है। चीते के बारे में हमारी जो विचारधारा थी उसे आज पूरी तरह से तोड़ कर रख दिया। चीते से ऐसी व्यवहार की शायद आपने भी बिल्कुल भी उम्मीद की ही नहीं होगी। अगर आपको ऐसा लगता है यह वीडियो आपके घर के लोगों, दोस्तों, भाई बहनों या किसी भी प्रियजन के पास पहुंचना चाहिए, तो आप उन्हें फेसबुक, व्हाट्सएप तथा अन्य सोशल प्लेटफॉर्म्स की मदद से शेयर कर सकते हो। अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज लाइक करें और ऐसी ही वीडियोस के लिए चैनल को जरूर से जरूर सब्सक्राइब करें। आपकी यही छोटी छोटी बातें मेरे लिए काफी मायने रखती है। जी, आप इस वीडियो का देखने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद। तो आज के लिए बस इतना ही। सब्सक्राइब करो हमारे चैनल को, मतलब 1 सेकंड तो लगता ही है, क्या जाता है। अगली वीडियोस आप तक सबसे पहले